हेलो, कैसे हैं आप? मैं अच्छा हूँ। मेरा नाम है राजेंद्र सिंह और मैं बोल और सुन नहीं सकता। मैं लुधियाना पंजाब से हूँ और आज मैं अपने कई डेफ़ लोगों के साथ अम्बाला ऑफ़िस में आया हूँ वैदिक में देखने के लिए कि मेरे कई दोस्तों को पहले से बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिल रहे हैं हेल्थ के लिए। उन्होंने मुझे वैदिक के बारे में बताया। मैं कई अपनी बीमारियों से, मेरी वाइफ़ और मैं दोनों बहुत परेशान थे, तो हमने इस वैदिक न्यूट्रिशन का लेने का फ़ैसला किया। तो आज हम इसको यहाँ पर लेने के लिए आए। और इससे पहले जब मेरी वाइफ़ को रिज़ल्ट मिल चुका है इससे, मेरी वाइफ़ को पहले कई प्रॉब्लम्स थी, जैसे हार्ट में प्रॉब्लम, यानी उनको हमेशा सांस लेने में दिक्कत रहती थी, हमेशा मैं काम करते थकावट रहती थी। फिर मैंने वैदिक न्यूट्रिशन का इस्तेमाल करवाया अपनी वाइफ़ को, तो मेरी वाइफ़ आज बहुत अच्छी है, उसको बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिले हुए हैं, चलना फिरना उसका बहुत अच्छा है। तो मैं वैदिक का बहुत धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने एक ऐसा न्यूट्रिशन बनाया जो शरीर की सारी बीमारियों पर काम करता है। सिर्फ मैंने अभी तक 2.5 महीने अपनी वाइफ़ को इस्तेमाल करवाया है और उनकी हार्ट की प्रॉब्लम और पूरे शरीर के दर्द की प्रॉब्लम बहुत अच्छी हो गई है। लेकिन इससे पहले मैं अपने कई डॉक्टरों के पास जा के अपने लुधियाना में अपनी वाइफ़ के साथ कम से कम 20 से 25 हज़ार रुपये खर्च कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और मेरी वाइफ़ जो है और मेरे पूरे परिवार में जितने लोग हैं वो सभी बोलते सुनते हैं। उनको इस न्यूट्रिशन प्रोडक्ट से जब इतना फ़ायदा हुआ तो उनकी बात मैंने दीपक जी से करवाई और आगे हम अपने पूरे परिवार में इसका प्रचार कर रहे हैं। तो धन्यवाद, वैदिक का बहुत बहुत धन्यवाद।